हे एवरीवन, सभी को प्यारी प्यारी गुड मॉर्निंग एंड वेलकम बैक टू माय चैनल। एंड कैसे हैं आप सभी? आई होप अच्छे होंगे। ऑलिव उठ चुका है और अभी फ़िलहाल मैं नाश्ता तैयार करके आई हूँ सभी के लिए। तो अब मैं ऑलिव का और अपना नाश्ता लेने जा रही हूँ। ऑलिव को एक्चुअली खांसी हो रही है, रात भर नहीं सो पाया वो ठीक से, कफ़ काफ़ी है। तो मैं उसको जल्दी से ना ब्रेकफास्ट करा के तो उसको नेबुलाइज़र दूँगी। और ये रहा ऑलिव का नाश्ता। ऑलिव को मैं रोटी खिलाऊँगी आलू से। आलू मैंने ना आलू मेथी बनाई थी तो उसमें से निकाल लिए हैं ऑलिव के लिए। चाय और बिस्किट ऑलरेडी ऑलिव ने डाल दिए इसमें। बहुत जल्दी लगी रहती है ऑलिव को बिस्किट चाय में डालने की। ये रहा मेरा नाश्ता। ये एक आलू का पराठा है, एक रोटी मैं भी लूँगी क्योंकि आज तो भूख लग रही सुबह सुबह ही मेरी। चाय मैं कम पीती हूँ, पर सर्दी आ गई है तो इतनी तो चल जाती है। ये ऑलिव ने पूरा बिस्किट देखो कैसे डिप कर दिया है। पहले रोटी इसको खिलाती हूँ ताकि ये रोटी से पेट भर ले। ऑलिव ऑलिव ये नेबुलाइज़र मैं ऑलिव को दे दूँ। एंड ये देखो, ये स्विच जो है हमारे वॉशरूम का है, तो दिन में 50 बार इसको ऑन ऑफ करना है क्योंकि बेड के बिल्कुल सहारे है ये बोर्ड। तो यहाँ पे इसको ऑन ऑफ ये दिन भर करता ही रहता है। एक्चुअली यही बोर्ड काम करता है, बाकी बोर्ड में ना लाइट आ नहीं रही है। तो ये बेड के पास भी, इसीलिए मैं इसको इसी बोर्ड में लगा रही हूँ। इसमें ये भी लगवाऊंगी क्योंकि इससे डर लगता है मुझे कभी करंट ना लग जाए। ऑलिव का मैंने सेटअप यहाँ कर दिया है पिलो लगा के। ऑलिव खुद करो ऐसे ही, ऐसे खुद से कर लो। ये ऑलिव के यहाँ चोट लगी थी तो इसने ना नेल से ऐसे कर करके निशान बना लिया। अब मैं इस पर नारियल का तेल लगाती हूँ डेली रात में ताकि ये ठीक हो जाए। उसको नहीं छोड़ो बेटा नो। ऑलिव की ये चीज़ तो अच्छी लगती है कि मुझे खुद से बेचारा इसको पकड़ के ना बैठा रहता है, चाहे कितनी देर भी बैठा लो। वरना मैंने बहुत से बच्चे देखे हैं इतना रोते हैं इसको लगाने के लिए, बहुत ज़्यादा, मतलब इसको लगाने पर रोते हैं। लेकिन ऑलिव को मैं ऐसे सेट करके दे देती हूँ, पीछे से डाल के इसको बैठा रहता है लगा के। थोड़ा ऊपर से रखो ऑलिव, ऐसे करो ऐसे। यहाँ बना रही हूँ मैं ऑलिव के लिए एक लहसुन अदरक और शहद का पेस्ट, जो कि सर्दियों में खांसी वगैरह के लिए अच्छा होता है। दवाई वगैरह भी अपनी जगह ठीक है, लेकिन ये देसी चीज़ें भी हेल्थ के लिए अच्छी होती हैं, इसीलिए मैं इनको बना रही हूँ। यहाँ पर मैंने बना लिया है और अच्छे से इन्हें मिक्स कर दिया है। फिर मैंने ऑलिव के हाथ पैर और चेस्ट के लिए बनाया है गरम तेल, अजवाइन, लहसुन और हींग, सरसों के तेल का।
ऑलिव को खांसी हो रखी थी 2 दिन से, तो आज तो कुछ ज़्यादा ही हो गई थी। रात में तो सो भी नहीं पा रहा था ठीक से। शाम को फिर उसने वॉमिटिंग भी कर दी, तो मैं तो और घबरा गई, क्योंकि आज रात में भी फिर उसको दिक्कत होती, इसलिए उसको फिर मैं तुरंत डॉक्टर से मैंने बात की। करीब 7:30-8 बज रहे थे, तो डॉक्टर 8 बजे तक बैठते हैं, तो उन्होंने बोला अभी वो है तो आ जाओ आप, 10-5 मिनट में वेट कर रहे हैं। तो रुक गए थे, तो हम दिखाने ले गए डॉक्टर पे। नेबुलाइज़र बताया है दिन में 2-3 बार, 3-4 बार तो देना ही है, और मेडिसिन दी है। ये 4-5 दिन में हो जाएगा ठीक। थोड़ा कफ है ना, वो जम गया है। उसकी वॉमिटिंग में भी मतलब ऐसी मलगम टाइप का आया था। सही है, वॉमिटिंग में वो निकल गया, क्योंकि ऐसे ही निकलेगा वो। अभी तो फिर उसको सुला दिया है मैंने। नेबुलाइज़र मैंने आते ही दे दिया था, फिर अब भी दे दिया है मैंने उसको। 12:30 करीब बज रहे हैं। देखो अब रात में किस तरह से उसको नींद आती है एंड क्या रिलीफ मिलता है। दिन आज अच्छा रहा, लेकिन थोड़ा मूड ऐसा ही हो गया, क्योंकि यार ऑलिव की तबीयत ख़राब हो जाती है ना, मेरे ना एकदम टेंशन सी बढ़ जाती है। पता है वो ठीक हो जाएगा कुछ दिन में, पर फिर भी क्योंकि ना एक बार उसको निमोनिया हो गया था ना लास्ट ईयर, तो मेरे को तभी से डर लगा रहता है कि ज़रा सी सर्दी उसको हुई तो कहीं मतलब वो चीज़ें दिमाग में रह जाती है मेरे। कोई नहीं, खैर डॉक्टर के अकॉर्डिंग वो ठीक है अभी। थोड़ा कफ है तो वो निकल जाएगा, उससे कोई दिक्कत नहीं है। एंड अब पढ़ने का भी मन हो रहा है, थोड़ा सा पढ़ लेती हूँ। नहीं भी हो रहा है, पर पढ़ना भी ज़रूरी है, क्योंकि उसके सोने के बाद ही थोड़ा बहुत पढ़ पाती हूँ मैं, और वरना दिन में और तो इसके पीछे और काम के पीछे पता ही नहीं चलता कहाँ चला गया दिन। चलो, तब तक अपना ध्यान रखना एंड मिलते हैं फिर किसी और व्लॉग में। थैंक्स फॉर वॉचिंग, बाय बाय।